हिचकी आ रही है? कोई याद कर रहा होगा। नहीं, इसके पीछे साइंस है। हिचकी तब आती है जब डायफ्राम यानी लंग्स के नीचे वाली मसल एकदम से स्पैज्म हो जाती है, यानी कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है। जैसे ही डायफ्राम झटका लेता है, आप एयर इनहेल करते हैं और उसी मोमेंट पे आपके वोकल कॉर्ड्स बंद हो जाते हैं। जो हिक साउंड आती है वो असल में आपके वोकल कॉर्ड्स बंद होने की वजह से आती है। हिचकी के पीछे भी साइंस है, जैसे बॉडी का छोटा सा ब्रीदिंग ग्लिच और फिर बैक टू नॉर्मल। ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब आवर चैनल।